11.3 book page number 157. Assalamu alaikum students. Question number 10. Unit number 11 of Action series class 6 mathematics. Find the cost of ploughing a trapezium shaped field at the rate of rupees 930 per hectare square. The length of parallel sides are 750 meter and 500 meter and its perpendicular distance is 425 मीटर. एक हेक्टेयर में 1000 मीटर होते हैं. स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन. हमारे पास ये ट्रेपेजियम है जिसकी पहली पैरेलल साइड्स की जो लेंथ है वो है 750 और दूसरी पैरेलल साइड्स की लेंथ है वो है 500 मीटर. हमारे पास परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है इसका? परपेंडिकुलर डिस्टेंस है 425 मीटर. सबसे पहले हम एरिया ऑफ दिस ट्रेपेजियम फाइंड आउट करेंगे. हाफ हाइट बेस 1 प्लस बेस 2. आपके पास हाइट क्या है? 425 मीटर. बेस 1 हमारे पास क्या है? 750 मीटर. 425 मीटर. इन दोनों को प्लस कर लेंगे 500 मीटर. सॉरी गलत लिख दिया ये. इन दोनों को प्लस कर लेंगे 0 5 7 5 प्लस किया 12 मीटर. 425 मीटर और ये हाफ. इन तीनों नंबर्स, एक फ्रैक्शन है, एक होल नंबर है, दूसरा भी होल नंबर है, उनके बीच में हम मल्टीप्लाई की साइन लगा देंगे. ये 625 हो जाएगा. अब 625 को आप 425 मीटर से मल्टीप्लाई कर दें. 5 5 ज़ा 25, 5 2 ज़ा 10 और 2 12, 5 6 ज़ा 30 में 1 प्लस किया 31, 2 5 ज़ा 10, 2 2 ज़ा 4 और 1 5, 2 6 ज़ा 12, 4 5 ज़ा 20, 4 2 ज़ा 8 में 2 प्लस किया 10, 4 6 ज़ा 24 में 1 प्लस किया 25, 5 2 6 5 6 2 meter square is the area of this trapezium. आपको क्या करना है? आपको कॉस्ट ऑफ प्लफिंग अ ट्रेपेजियम शेप फील्ड करना है जिसको आपने हेक्टेयर स्क्वायर में आंसर फाइंड आउट करना है. स्टार्ट दोबारा इस क्वेश्चन को समझिए कि मीटर स्क्वायर में जो आंसर आया है उसको हेक्टेयर में चेंज करने के लिए 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा. प्लफिंग फील्ड ऑफ 1 मीटर स्क्वायर था हमारे पास रुपीज़ 930. 930 को आप मल्टीप्लाई कर लेंगे. हमारे पास पहले तो 6 टाइम्स 0 आएगा तो 2,65,625 को अब 0 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 6 0 आ जाएंगे. फिर 3 5 ज़ा 15, 3 2 ज़ा 6 और 1 7, 3 6 ज़ा 18, 3 5 ज़ा 15 और 1 16, 3 6 ज़ा 18 और 1 19, 3 2 ज़ा 6 और 1 7. तो मल्टीप्लिकेशन के साइन आ जाएंगे हमारे पास. 9 5 ज़ा 45, 9 2 ज़ा 18, 19 20 21 22, 9 6 ज़ा 54 में 2 प्लस किया 56, 9 5 ज़ा 45 में 5 प्लस किया 50, 9 6 ज़ा 54 में 5 प्लस किया 59, 9 2 ज़ा 18 में 5 प्लस किया 23. तो प्लस कर लेंगे 0 5 12, 8 में 2 प्लस किया 10 में 1 प्लस किया 11, 6 और 6 12 में 1 प्लस किया 13, 9 और 1 10 17. अब आपको इसको हेक्टेयर में डिवाइड करना है, कन्वर्ट करना है तो उसको 1000 से डिवाइड कर देंगे. जब आप उसको 1000 से डिवाइड करेंगे तो आंसर में 0.3 नंबर पहले आ जाएगा. डिवाइड करना इतना ख़ास ज़रूरी नहीं है. सिंपली जब हम डिवाइड करेंगे तो 2000 चले कर ही लेते हैं भाई. 2 ज़ा 2000 आंसर यहाँ पर लिखते जाते हैं हम ब्लू पॉइंटर से.
0743। ये अभी वाइट कर देते हैं यहाँ पर पॉइंट को, क्योंकि आपको फिर बोलेंगे टीचर ने डायरेक्ट कर दिया। फिर 4 ज़ा 4000, बता देंगे 7 ज़ा 7000, अब यहाँ पर एक ज़ीरो लगेगा, ठीक है, 0 1000 से 0 2 लगेगा, क्योंकि 312,000 से बहुत छोटा है, तो यहाँ पर 5 लिखेंगे। 3 ज़ा 3000, आप 0 लगा देंगे। 1 ज़ा 1000, पॉइंट लगाकर 0 बढ़ा देंगे। 2000, 5 ज़ा, ठीक है, 5000। द आंसर इज 2,47,031.25। दिस इज पीस। ओके, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।